गाइस हम आ गए हैं जहाँ पर हम लोग को आना था। और ये देखो भाई, पहले ही जियाड़ा ने हमारा मूड खराब कर दिया भाई। ओए चल, हम लोग को व्लॉगिंग करने का है, चल चलो। अब हमको हम आपको दिखाएंगे क्या यहाँ पर का मतलब। हाँ, पहली चीज़ ये प्लेस है सतारा में कासा। हम यहाँ पर आए हैं सतारा कासा, और इसका व्यू देखो भाई। मेरे को तो लग रहा है मैं यहाँ पर ही बैठ जाऊँ। आपको मैं वहाँ से दिखाती हूँ। ये देखो भाई, लोग यहाँ से फुल नीचे तक दिखते हैं, फुल नीचे भाई। चलो आपको आगे का भी दिखाते हैं। सो यहाँ पर एक सिटिंग एरिया है जो कि अभी वेट हो रखा है। चलो चल के देखते हो, क्योंकि मैं अभी जा रही हूँ। हाँ यस, दिस इज़ फुल्ली चिकड़ बिकड़ चिप आवाज़ आ रही है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर एक पूल है। ये वाला जो सेक्शन है ये एडल्ट्स के लिए, और वो वाला जो सेक्शन है वो मीन्स इसके लिए, चिल्ड्रंस के लिए, मीन्स लाइक अस। और यहाँ पर आप बैठ सकते हैं, कुर्सी भी दी गई है। तो यहाँ पर आपको टाइम पास करना रहेगा तो आप इधर आ सकते हैं। चलो आगे का दिखाते हैं। यहाँ से हम जाएंगे वहाँ पर, जो कि है स्विमिंग पूल का रास्ता। और मेरा भाई वहाँ पर बैठा है, और ये रहा स्विमिंग पूल। भाई चल लोग अलग दूसरी लोकेशन पर उठ। और यहाँ पर भी आप बैठ सकते हो आराम से, खेलना कूदा यहाँ पर कर सकते हो। मगर अभी रेनी सीजन में आया तो यहाँ पर खेलना कूदा नहीं कर सकते। और उसके बाद में यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर एक हाथ है, और इधर हम फ़ोटो खींचने वाले हैं। और अब वहाँ पर भी जाएंगे, और आपको एक ट्री हाउस भी दिखाते हैं हम। यहाँ पर ही किधर तो एक ट्री हाउस है जो कि मैंने वहाँ से देखा था, इसी ट्री के ऊपर था भाई। रुको, हाँ ये रहा, ये देखो भाई, ये दिख रहा है ये चीज़। ये मुझे ऐसे लग रहा है कि इसको बांधा गया है, और यहाँ पर हम लोग बैठ भी सकते हैं, और मीन्स टाइप ऑफ खेल भी सकते हैं। ओके, वो देखो, इस नल्ले को देखो, इस कीड़े को देखो, देखो भाई इसको पानी में खेल। पानी में क्या खेल रहा है बे? चल कोई नहीं, छोड़ो इस खदे को। तो चलो ये हम वॉक करते करते जाएंगे दूसरी जगह पर। अब चलते हैं। अब दूसरी लोकेशन है, वहाँ पर एक झूला है, क्योंकि अभी एक आंटी झूला झूल रही है। तो फिर हम नेक्स्ट जगह पर आपको लेके जाते हैं। हाँ, यहाँ पर भी आप फ़ोटो खींच सकते हो। यहाँ पर ऐसा एक घर दिया गया है पर फ़ोटो खींचने के लिए। यहाँ पर एक लड़की बैठी है, और एक घर है उसका फुल, तो यहाँ पर झाड़ है, उसके ऊपर बैठी हुई है। और ऐसे कुछ तो टाइप्स ऑफ थिंग्स है यहाँ पर सतारा में कासा। वहाँ पर हम लोग और भी चीज़ें आपको बताते हैं कहाँ पर है, ठीक है। चलो अब ये रहा, ये देखो, वो भिखारी वाला हाथ ऐसा कर रहा है, मुझे दे दो। चलो दूसरी लोकेशन पर चलते हैं। और अब यहाँ से हम जाएंगे कुछ, यहाँ पर थोड़े बहुत चीज़ें हैं जो कि हम फोटो खींच सकते हैं। हाँ, जो हमने पहले से कर लिए, क्योंकि हमारे पास 2 दिन कष्ट था और हमने व्लॉगिंग बनाई नहीं, क्योंकि हम इधर और वहाँ पर एक नॉर्मल फोर्ट है, और यहाँ पर हम लोग चढ़ के कुछ भी कर सकते हैं, क्या चलना। और यहाँ पर एक हाट है जिसके ऊपर हम लोग ने पहले से ही फ़ोटो खींच रखी है, और वहाँ पर हाट के पीछे एक मून भी है। चलो हाट के अंदर से निकलते हैं, चल भाई। हाँ, अब यहाँ से हम जाएंगे मून की तरफ। ये मून पे हम लोग ने बहुत सारी फ़ोटोज़ खींची है। और अब यहाँ पर झूले हैं, चलो देखो ये झूलों को। और अब यहाँ पर एक रिक्शा है जो कि कोई काम की नहीं है, और हम यहाँ पर खींच मेरी फोटो। चलो अभी हम इस प्लेग्राउंड के अंदर चलते हैं, चलो। और यहाँ पर आपको दिख जाएंगे थोड़े बहुत स्वैम्स वगैरह, स्वैम्स भी दिख जाएंगे। हाँ, डक जो भी है, और डकलिंग्स है, डक और उसके छोटे बच्चे। और अब चलते हैं हम लोग डायरेक्ट इसके अंदर, चलो। यहाँ से हम इसमें जाएंगे। आपको लगता होगा ये कहाँ आ गए हम, ओ गॉड,
यहाँ पर तो कुछ भी नहीं है, मगर नहीं, यहाँ पर एक रास्ता है जो कि जाता है अंदर को। अब हम यहाँ से अंदर जाएंगे। सो अब यहाँ पर को आपको पास बहुत सारी एक्टिविटीज़ दिखेगी जो कि आप कर सकते हो। और अब हम दिखाते हैं हम लोग कहाँ पर है। अगर इफ मीन्स आप कंफ्यूज्ड हो कहाँ पर है, तो आपको ये दिखा देती हूँ। ये रहा, आई लव काश। यहाँ हम यहाँ आए एक्चुअली, और यहाँ पर एक साइकिल भी है जो कोई काम की नहीं है। और यहाँ एक नॉर्मल फोर्ट सा है जिसमें आप फ़ोटो खींच सकते हैं। और यहाँ पर झूला है जो कि मेरा भाई झूल रहा है, उसके पीछे भी और एक वो टायर वाला झूला है जिसमें हम खेल सकते हैं। और ये रही स्लाइड, चलो चल के देखते हैं। बे भाई अभी जस्ट गिरने वाले थे हम। यहाँ से हम जाएंगे नहीं। आई गाय मत, अयो भाई। चलो, और यहाँ पर इतने झूल सकते हैं अपने। और वहाँ पर एक स्केयरक्रो है, यहाँ पर 2 घर बना रखे हैं, उसके बीच में ये और वो हार्ट है जहाँ, उसके ऊपर भी हम लोग फ़ोटो खींच सकते। और यहाँ पर स्विंग भी दी गई है, और यहाँ पर बैठने के लिए वो बता रही थी आपको ये टायर। और अब माँ उस तरफ का दिखाते हैं। यहाँ पर भी आप बैठ के फ़ोटोज़ खींच सकते हो, और यहाँ पर भी आप यहाँ पर बैठ के फ़ोटोज़ खींच सकते हो। और ये सोल्जर एक्टिविटीज़, यहाँ पर सब ये सोल्जर एक्टिविटीज़ है। यहाँ पर बैठ के घूमो फिरो जो भी कर। और यहाँ पर ऊपर चढ़ के मस्त व्यू दिखता है वहाँ तक। और अब ये फुल प्लेग्राउंड हो गया। चलो अभी आगे चलते हैं। और अब यहाँ से हम जाएंगे बाहर को। और अब यहाँ पर देख सकते हो आप, इधर भी बहुत सारी एक्टिविटीज़ है, खाना खाने के लिए है, घर है, मीन्स लाइक होटल एंड ऑल। ये फुल एक खुली प्लेस है जिसमें हम मीन्स ऐसे भी मीन्स घूम सकते हो, ऐसे वैसे घूम सकते हो। और आप यहाँ पर कार भी पार्क कर सकते हो, और वहाँ से हम अंदर भी आ सकते हैं, और बाहर से भी एंट्रेंस है। चलो दिखाते हैं आपकी एंट्रेंस। चलो, यहाँ का तो आपने देख ही रहा है, फिर से एक बार देख लो अगर दूर से नहीं दिखा होगा। और अब यहाँ से जब आप जाओगे तो इतना सोना मीन्स अच्छा व्यू दिखेगा ना। और वहाँ पर आप देख सकते हो गाड़ी के पीछे, क्या वहाँ पर एक वो है, क्या बोलते हैं, खेलने के लिए एक झूला है जो कि आप टाइम पास के लिए उधर बैठ सकते हो, मगर चला नहीं सकते। अगर आप चलाओगे तो फिर आपका चांसेस थोड़ा सा है कि आप नीचे गिर सकते हो। और ये व्यू देखो भाई लोग, रुको थोड़ा सा जस्ट आगे जाने दो मेरे को, फिर आपको ये व्यू दिखाते हैं। ये रहे व्यू, जैसे कि मैंने देखा था व्यू। इतना कुछ है यहाँ पर, एक्टिविटीज़, खाना पीना, घर, इतना मज़ा आता है ना ये सब करने में भाई साहब पूछो। यहाँ पर स्विमिंग पूल तक है मीन्स स्विम करने के लिए, जो कि हम लोग ने कल ही कर लिया था। उसके बाद में तो हम लोग करेंगे नहीं क्योंकि इतना ठंडा पानी है भाई। यहाँ पर अगर आप आओगे ना तो समर सीज़न में आने का, नहीं तो फिर इधर तो आपकी पहुँच रख देगी भाई लोग। ठीक है चलो चलते हैं हम लोग अब आपको हम हाँ जहाँ पर आप फ़ोटोज़ खींच सकते हो टाइम पास के लिए। फर्स्ट ऑफ ऑल ये रहा, यहाँ पर आप फ़ोटोज़ खींच सकते हो, वहाँ पर लाइफ इज़ गुड लिखा है, वहाँ पर भी फ़ोटो खींच सकते हो। साइकिल के ऊपर बैठ के भी खींच सकते हो, अपनी गाड़ी अपना ये हाँ ये हॉल में भी आप फ़ोटो खींच सकते हो टाइम पास के लिए। और अब कहाँ पर आपको दिखा है व्यूइंग पॉइंट एंड ऑल। चलो
आज के लिए इतना ही। होप लाइक एंड सब्सक्राइब। ठीक है, बाय बाय।